बहुत ही अच्छा मौसम, क्रिकेट चल रही है इधर भी। आज़ाद कश्मीर मंगला में बारिश हो रही है बहुत तेज़। कितना अच्छा मौसम है। बारिश हुई है बहुत दिनों बाद मंगला में, तो बहुत तेज़ बारिश आ रही है। अभी हमने क्रिकेट स्टार्ट की हुई है, तो बॉल हमारी घूम गई है, उसके बाद स्टार्ट करेंगे। ओए गुड बॉलिंग, पीछे से कराओ यार।